तो हेलो भाई, ये है एयरटेल का मोबाइल। इसमें पानी चला गया है। हम इसका चेक करेंगे खुलता है कि नहीं। मोबाइल खुलता है, इसमें थोड़ा थिनर मार के हीटिंग करके उसके बाद चेक करेंगे खुलता है कि नहीं खुलता। मेरे वीडियो में बने रहे। थिनर मार के हीटिंग कर चुके हैं। इसका देखते हैं मोबाइल खुलता है कि नहीं खुलता है। कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट में जरूर बताइए।